आज तो एक कस्टमर ऑर्डर करके ही सो गया और हमारे पास 2-3 दिनों से हाई वैल्यूएबल कस्टमर्स के ही ऑर्डर्स आ रहे हैं और इन सभी कस्टमर्स के मिनिमम ऑर्डर वैल्यू 400 प्लस के होते हैं। इनमें से एक कस्टमर ये भी थे जिन्होंने ये ऑर्डर किया था और उसके बाद मैंने ये 30 मिनट के बाद ऑर्डर रेडी करके मैंने राइडर को दे दिया और राइडर लोकेशन पे पहुंचने के बाद 10 मिनट बाद ही ये ऑर्डर कैंसिल हो जाता है और मैं रिटर्न एक्सेप्ट कर लेता हूँ और उसके बाद मैं राइडर से सारी सिचुएशन पूछता हूँ। तो राइडर ने मुझे बताया जब कस्टमर को कॉल किया तो कॉल जो है वो वेटिंग पर आ रही थी और डोर नॉक किया तो कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आया। तो राइडर ने बोला शायद कस्टमर जो है वो कॉल पे सो गया, इस वजह से मुझे ये ऑर्डर कैंसिल करना पड़ा।